आपने कफ सिरप तो पिया ही होगा, शायद ही ऐसा कोई होगा जिसने कफ सिरप नहीं पिया होगा। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ग्रेसफुल फार्मा पर। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हम फार्माकोलॉजी की यूनिट फर्स्ट के 2 लेक्चर को कंप्लीट कर चुके हैं एंड आज हम आपके लिए लेके आए हैं यूनिट फर्स्ट के 3rd लेक्चर को, जिसमें हम डिस्कस करेंगे एक्सपेक्टोरेंट एंड एंटीटसिव। एक्सपेक्टोरेंट एंड एंटीटसिव को पढ़ने से पहले हम आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दें। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि 6M है वो हमारे बहुत ही ज़्यादा लेंथी है, बहुत ही ज़्यादा बड़ा उसका सिलेबस है। तो इसलिए हमने कुछ डिसीजन किया है कि कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनकी हम आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कराएंगे, मतलब कि इंपोर्टेंट क्वेश्चन की लेक्चर्स आपके लिए लेके आएंगे। इसलिए आपको लेक्चर कंप्लीटली देखना है, जब भी आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा और जब भी आप अच्छी तरह से सेमेस्टर में या सेशनल में या मैं जो कम्युनिटी टैब में आपके लिए क्वेश्चंस डालता हूं उनका आप आंसर दे पाएंगे। तो इसलिए आपको वीडियो लास्ट तक और अच्छी तरह से देखनी है। करते हैं तो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आप सभी ने अपने चैनल ग्रेसफुल फार्मा को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन को प्रेस करो। एक्सपेक्टोरेंट एंड एंटीटसिव को पढ़ने से पहले हमें पढ़ना पड़ेगा कि कफ होता क्या है, क्योंकि हमारे जो एक्सपेक्टोरेंट है और जो एंटीटसिव है ये दोनों हमारे कफ से रिलेटेड है। तो हमें पहले कफ को समझना होगा कि हमारी जो खांसी होती है वो क्या होती है, कैसी खांसी होती है, सूखी खांसी कैसी होती है, गीली खांसी कैसी होती है। अब गीली खांसी हम वैसे ही बोल देते हैं, पर लेकिन गीली खांसी को नॉर्मल हम बलगम वाली खांसी भी बोलते हैं। तो हमें इसलिए क्या करना पड़ेगा, हमें पहले कफ को समझना पड़ेगा, देन हम एक्सपेक्टोरेंट एंड एंटीटसिव को समझ पाएंगे। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आप सभी ने बहुत ही ज्यादा यूज किए होंगे कफ सिरप। कोई कोई होता है कि उसे जैसे कोई होता है, जैसे कोई पेशेंट होता है कि उसे खांसी होती है तो उसकी किसी भी तरीके से मतलब जो थोड़ा बहुत दिन रुकते हैं और उनकी ठीक हो जाती है, ऐसे नहीं होती। तो बहुत सारे ऐसे होते हैं कि वो कफ सिरप को यूज करते हैं। तो आप सभी ने भी आई होप कफ सिरप को पिया ही होगा, ऐसा शायद ही कोई होगा जिसने कफ सिरप को नहीं पिया होगा। तो सबसे पहले हम कफ की बात करते हैं। तो अगर कफ की बात करें तो कफ आपके 2 टाइप से होते हैं। एक होती है जिसमें आपका म्यूकस निकलता है, आपके रेस्पिरेटरी से म्यूकस निकलता है, और एक होती है नॉर्मल खांसी मतलब सूखी खांसी। वो होता है वो हमारे लिए प्रोटेक्टिव होता है, मतलब वो क्या करता है हमारे रेस्पिरेटरी को प्रोटेक्ट करके रखता है। लेकिन ड्राई कफ में कुछ भी ऐसा नहीं है, वो नॉर्मली आती है। तो पहले हमें समझना पड़ेगा कि कफ होता क्या है। कफ इज प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स। कफ प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स क्यों है, क्योंकि वो हमारे क्या करता है, जो हमारे एंटीजन या कोई भी पॉल्यूशन पार्टिकल हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में गया है, हमारे ट्रैकिया में पहुंच गया है, तो वो क्या करेगा वहां पे हमारे इरिटेशन कॉज करेगा, वहां पे हमारे इन्फ्लामेशन कॉज करेगा। इसके चलते हमारे जो रेस्पिरेटरी होते हैं उन्हें एलर्जी कॉज होती है, तो वो क्या करते हैं एक रिफ्लक्स करते हैं, मतलब रिफ्लक्स करेंगे तो मतलब नीचे से एक दबाव बनाते हैं कि जो हमारे अंदर, जो हमारे लंग्स के अंदर जो एंटीजन आ रहा है या पॉलन पार्टिकल्स आ रहा है या फॉरेन पार्टिकल्स आ रहा है वो हमारे बॉडी से बाहर निकल जाए। क्योंकि ये क्या है, अगर वो हमारे लंग्स के अंदर जाएगा तो हमें वहां पे अदर डिजीज भी कॉज करेगा, जैसे अस्थमा और सीओपीडी। तो कफ इज प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स फॉर रिमूवल ऑफ फॉरेन पार्टिकल फ्रॉम एयर पासेस बाय एक्सपल्जन ऑफ रेस्पिरेटरी सीक्रेशन। तो अब हम देखते हैं कि आपके अकर्स ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ एक्टिवेशन ऑफ मैग्नो या कीमो रिसेप्टर्स भी बोल सकते हैं, जो हमारे थ्रोट में होते हैं, एंड एक्टिवेशन ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन एंड स्ट्रेंथ रिसेप्टर इन लंग्स। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कफ 2 टाइप के होते हैं, एक होती है सूखी खांसी, एक होती है बलगम खांसी। बलगम खांसी मतलब जिसमें हमारी म्यूकस प्रोड्यूस होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ड्राई कफ। तो ड्राई कफ मतलब हम बोलते हैं आपकी एंटीटसिव। अगर सिंपल सा है, बहुत सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि एक्सपेक्टोरेंट कैसा कफ होता है और एंटीटसिव कैसा होता है। तो वो खुद बता रहा है कि मतलब वेट कफ हूं मैं, एक्स मतलब बाहर निकालना है उसे, तो बाहर हम किसे निकालेंगे, म्यूकस को निकालेंगे, और कैसा होता है हमारा वेट होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ड्राई कफ क्या होती है, जिसे हम हिंदी में ये भी बोलते हैं कि सूखी खांसी। सूखी खांसी की अगर बात करें तो ड्राई कफ की ये नॉन प्रोटेक्टिव होता है, म्यूकस नॉट प्रोड्यूस, इसमें कोई भी म्यूकस प्रोड्यूस नहीं होता। आप सभी को भी नॉर्मल खांसी आती होगी, वो होती है आपकी ड्राई कफ, जिसमें कोई भी म्यूकस प्रोड्यूस नहीं होता, जो कि एक यूजलेस होती है, जिसे हम यूजलेस ड्राई कफ भी बोल सकते हैं। इमेज आ गई होगी। अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट वेट कफ। वेट कफ ये मोस्ट इंपोर्टेंट है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, क्योंकि को हम बलगम खांसी या कभी कभी याद रखने के लिए बोल देते हैं कि गीली खांसी, जिसमें हमारी म्यूकस प्रोड्यूस होता है। तो ये क्या है, एक प्रोटेक्टिव कफ है, मतलब प्रोटेक्टिव कफ और म्यूकस प्रोड्यूस। इसमें क्या होता है, म्यूकस प्रोड्यूस होता है आपका जब खांसी में होती है, तो मतलब जब खांसी के दौरान ही हमारा मुंह से म्यूकस निकलता है। यूजफुल, ये रेस्पिरेटरी सिस्टम या हम बोल सकते हैं कि हमारी बॉडी के लिए यूजफुल है।
क्योंकि म्यूकस के थ्रू यहाँ से जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होगा या जो भी वेस्ट फॉरेन पार्टिकल्स होंगे वो हमारी बॉडी से एक्सेल होंगे, मतलब बाहर निकलेंगे। अब देखते हैं कि ऑन दी बेसिस ऑफ ड्यूरेशन कफ को दो टाइप से क्लासिफाई किया गया है, एक्यूट कफ एंड क्रोनिक कफ। अब एक्यूट कफ जैसे नॉर्मल साइज सिंपल सा आप याद रख सकते हैं, एक्यूट कफ का मतलब है लेस देन 2 to 3 वीक्स। आपके कोई भी खांसी या कफ हम बोल सकते हैं खांसी, तो वो आपकी 2 से 3 वीक तक चलती है, तो इसका मतलब है वो आपकी एक्यूट कफ है, जिसके कॉज है आपके कोल्ड, या तो आपको कोल्ड लग गया या इन्फेक्शन हो गया, बेफरिंग कफ हो गया। बेफरिंग कफ हम किसे बोलते हैं, गांव में बोलते हैं कुत्ता खांसी हो गई है। नेक्स्ट क्रोनिक कफ। क्रोनिक कफ क्या है, कफ ड्यूरेशन मोर देन 3 वीक्स। अगर आपकी खांसी को 3 वीक से ज्यादा हो गए हैं और खांसी जाने का नाम नहीं ले रही, तो ये किस कारण की वजह, किसकी वजह से होते हैं, तो ये स्मोकिंग की वजह से होते हैं, मेंटल फैक्टर भी होते हैं, कुछ डस्ट पॉल्यूशन एंड पॉलन पार्टिकल्स भी होते हैं जिनकी वजह से आपको क्रोनिक कफ होता है। तो इसके लिए जब आपकी 3 वीक से ज्यादा हो जाती है खांसी कोई भी, तो आप क्या करते हो कि कफ सिरप का यूज करते हो, सीधे मेडिकल पर जाते हो, वहां से कफ सिरप लेते हो, देन आप 1 हफ्ते में आराम से ठीक भी हो जाते हो। अब देखते हैं कि मोड ऑफ एक्शन क्या होता है। मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो फॉरेन पार्टिकल्स, जैसे कोई भी फॉरेन पार्टिकल होगा वो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर जाएगा, एंटर इनटू द रेस्पिरेटरी ट्रैक एंड स्टिमुलेट ऑफ कीमो रिसेप्टर प्रेजेंट इन थ्रोट। जो आपके थ्रोट में जो कीमो रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं उन्हें एक्टिवेट करेगा। अब एक्टिवेट करने के बाद सिंपल सा है कि जो आपके इन्फ्लामेटरी मीडिएटर्स होंगे वो भी आपके एक्टिवेट हो जाएंगे, जैसे कि हिस्टामिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, ग्लूकोसाइड्स, वो आपके क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे। एंड रिलीज होने के बाद आपके अफरेंट इंपल्स टू कफ सेंटर मेडुला इन दी ब्रेन। अब जो आपके एंटीटसिव होते हैं वो आपके कफ सेंटर पर काम करते हैं, ठीक है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, अगर आप इसे भी लिख के और इसमें अंडरलाइन कर देते हैं, वो इसे ही देखेंगे क्योंकि उन्हें पता है कि आपका एंटीटसिव किस पे काम करता है, ब्रेन के कफ सेंटर पे। आपका क्या होता है, एफरेंट जो इंपल्स होती हैं, विवा, पैरासिम्पैथेटिक एंड मोटर नर्व टू डायफ्राम, रिब्स एंड लंग्स। आपका आता है इंक्रीज कॉन्ट्रैक्शन ऑफ फार्मेटिंग एब्डोमिनल एंड रिब्स मसल्स। इससे क्या होगा, आपके म्यूकस प्रोड्यूस होगा, इससे आपके म्यूकस प्रोड्यूस हो जाएगा। और नोइजी एक्सपेंशन, मतलब सांस लेंगे, एयर लेंगे, जब आप सांस लेंगे तो आपको अजीब से साउंड सुनाई देंगे। अब हम थोड़ा सा अगर इसे डायग्राम के थ्रू समझें तो आपका सिंपल सा है कि जैसे कि ये है, आपका लंग्स है और कोई भी एंटीजन या फॉरेन पार्टिकल जब भी आपके लंग्स के अंदर आता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर आता है, तो यहाँ पे क्या होता है, आपके ये है आपकी ट्रेकिया, ठीक है, ट्रेकिया, ब्रोंकाई, और ये है आपकी एल्वुलाई, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा अभी इतना नहीं पढ़ना क्योंकि हम एक्सपेक्टोरेंट एंड एंटीटसिड की बात कर रहे हैं, बस खांसी की बात कर रहे हैं, तो हम बस यहाँ पे थ्रोट तक ही सीमित रहेंगे। तो अगर हम इसे जूम करके देखें तो आपका सिंपल सा कि ये ऐसा दिखे, थ्रोट है, ये हमारी थ्रोट एयर पे, ये हमारा एयर पाथवे है। तो एयर पाथवे की बात करें तो ये आपको ये ग्रीन दिख रहे होंगे, ये आपकी क्या है, कीमो रिसेप्टर्स। जब कोई भी एंटीजन आएगा और एंटीजन यहाँ पे क्या करेगा, जब सिंपल सी बात है कि जब एंटीजन आएगा तो वो हमारे अंदर ही जाता चले जाएगा, तो इसलिए हमारे क्या होते हैं, जो कीमो रिसेप्टर्स होते हैं वो एक्टिवेट होते हैं और उस एंटीजन को रोकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट, तो अब हम देखते हैं कि कफ की जो ड्रग्स होती हैं वो कैसे क्लासिफाई की गई हैं। सबसे पहले आती है आपकी फेरेंजियल डिमोलिसेंट। सिंपल मोड ऑफ एक्शन है कि जो आपकी थ्रोट होता है, जो आपकी ट्रैकिया होता है, उसे क्या करते हैं, स्मूथ बनाने का काम करते हैं, जिससे कि आपके जो कीमो रिसेप्टर्स हैं वो अच्छी तरह से एक्टिवेट हो सकें। अब जिसकी ड्रग्स की बात करें तो वो क्या करेंगे, स्मूथ बनाने के लिए थ्रोट को लॉजेंसेस देंगे, सिरप देंगे, ग्लिसरीन देंगे। अगर एक्सपेक्टोरेंट की बात करें तो ये 2 कैटेगरी में डिवाइड हुआ है आपका, म्यूकोकाइनेटिक जिसे हम सीक्रेशन इनहेंसर भी बोलते हैं, एंड सेकेंड वन है आपकी म्यूकोलाइटिक जिसे हम कफ ब्रेकडाउन, मतलब कफ का ब्रेकडाउन, कफ जो आपका विस्कोसिटी हाई हो रखी है कफ की, उसे ब्रेक डाउन करेंगे जिससे कि आपकी जो कफ की विस्कोसिटी है वो लेस हो जाए, मतलब वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए और आपकी बॉडी से, आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से इजीली निकल सके। तो अगर म्यूकोकाइनेटिक की अगर ड्रग्स की बात करें तो पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, बसाका और एल्यूमिनियम क्लोराइड। अब म्यूकोलाइटिक की बात करें तो जिसे हम कफ ब्रेकडाउन बोलते हैं, तो इसकी ड्रग है आपकी एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमोहेक्सिन एंड एसिटाइलसाइक्लिन। फिर आती है आपकी एंटीटसिव। एंटीटसिव की बात करें तो जो हमारे कफ सेंटर को सप्रेस करती है, मतलब जो हमारे कफ सेंटर होता है उसे ही सप्रेस कर देती है। अब सिंपल सा है कि हमारा जब मेन ही आपने
अब सिंपल सा है कि जो मेन लाइन है उसे ही जब कट कर दिया है तो बिजली आपके घर में नहीं आएगी, मतलब म्यूकस प्रोड्यूस नहीं होगा। तो सिंपल सा है कि जहां जिसकी वजह से म्यूकस प्रोड्यूस होता है उसे ये सप्रेस कर देगी। अगर इसकी ड्रग की बात करें तो ओपोइड्स, ओपोइड के अंदर आता है आपकी कोडेनिन और इथाइल मॉर्फिन और मॉर्फिन। जो कोडेनिन होती है वो इंडिया में बैन हो रखी है। अब देखते हैं नॉन ओपोइड। नॉन ओपोइड की बात करें तो नॉस्पेन, डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन। अब थर्ड है इसकी एंटी हिस्टामिन। एंटी हिस्टामिन आप सभी को पता ही है एंटी हिस्टामिनिक ड्रग कौन कौन सी होती हैं, प्रोमेथाजिन एंड डाइफेन हाइड्रामाइन। अब लास्ट वन है आपकी फोर्थ एडजस्टमेंट एंटीटसिव, जिसे हम ब्रोंकोडायलेटर भी बोलते हैं। जिसकी ड्रग्स की बात करें तो साल्बुटेमॉल एंड टर्बुटालीन। अब हम थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि आपके जो एक्सपेक्टोरेंट होते हैं वो क्या होते हैं। दोज ड्रग विच इनहेंस द सीक्रेशन ऑफ स्पेक्ट्रम या म्यूकस बाय द रेस्पिरेटरी या एयर पासेस यूज्ड टू ट्रीट कफ। सिंपल सा है कि जैसे कि ये आपकी है थ्रॉट। थ्रॉट में क्या है आपके थ्रॉट में क्या है कि जब भी आपके कोई एंटीजन या एलर्जन कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स जब भी आएगा यहाँ पे तो क्या होगा, आपके इन्फ्लामेटरी मीडिएटर्स रिलीज होंगे। और जब आपके इन्फ्लामेटरी मीडिएटर्स मतलब जो हिस्टामिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, ये सारे जो आपके ऑटोकॉइड्स होंगे, मीडिएटर होंगे, जब ये रिलीज होंगे तो म्यूकस प्रोड्यूस करेंगे, जिससे कि हमारी जो ब्रोंकाई होगा, जो हमारी ब्रोंकाई होगी उसमें क्या होगा, हमारी म्यूकस प्रोड्यूस होने लगेगा और हमारी ब्रोंकाई में म्यूकस फंस जाएगा, जिससे कि क्या होगा, हमारे जो कीमो रिसेप्टर्स होंगे वो उसे पकड़ लेंगे और अंदर नहीं जाने देंगे। अब सिंपल सी बात है कि अंदर अगर चला जाएगा तो हमारे वहाँ पे सीओपीडी और अस्थमा कॉज कर सकता है। इसलिए हमारे कीमो रिसेप्टर एक्टिवेट होते हैं और वहाँ पे हमारा जो म्यूकस होता है वो फंस जाता है, जिसकी वजह से हमें एयर मतलब शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ मतलब सांस लेने में दिक्कत होती है। तो यहाँ पे हम एक काम कर सकते हैं कि जब हमारी ये म्यूकस बन चुका है ज़्यादा, इसकी जो विस्कोसिटी है वो बहुत ज़्यादा है, तो अगर हम इसे विस्कोसिटी कम कर दें तो ये हमारी बॉडी से इजीली निकल जाएगा, मतलब हमारी जो ब्रोंकाई है वहाँ से इजीली निकल जाएगा। अब हमें इजीली निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो बॉटरी लेवल होगा वो ज़्यादा, मतलब पानी, तभी तो बोलते हैं कि कफ अगर किसी को हो गया है तो पानी ज़्यादा पियो, वो इजीली निकल जाएगा, क्योंकि जो कफ बना है आपकी ब्रोंकाई में वो वाटरी फॉर्म में आ जाएगा। मतलब जो वाटर अगर ज़्यादा पियोगे तो उसकी जो विस्कोसिटी होगी वो भी कम हो जाएगी। तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट म्यूकोकाइनेटिक। म्यूकोकाइनेटिक की बात करें तो इट इज ड्राइव्ड फ्रॉम टू वर्ड म्यूको एंड काइनेटिक। इट मींस मूव आउट द म्यूकस फ्रॉम द चेस्ट या एयर पासेस होते हैं। अगर इसके मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो इस ड्रग इंक्रीज ब्रोंकियल सीक्रेशन एंड डिक्रीज विस्कोसिटी ऑफ म्यूकस एंड इट हेल्प्स टू रिमूवल बाय द कफिंग। अब सिंपल सी बात है कि ये क्या करते हैं, जो ब्रोंकाई में जो सीक्रेशन होता है उसे इंक्रीज कर देते हैं और जो म्यूकस बना है आपका उसकी विस्कोसिटी को डिक्रीज कर देते हैं। सिंपल सी बात है, जब विस्कोसिटी डिक्रीज हो जाएगी तो वो आपकी बॉडी से, आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से निकल जाएगा। और ये किसकी वजह से निकलेगा, बाय द हेल्प ऑफ कफिंग, मतलब आपके जो लंग्स होंगे वो रिफ्लक्स करेंगे, जिससे कि आपके जो म्यूकस होगा वो बॉडी से बाहर निकल जाएगा। अब बात करते हैं ब्रोंकियल सीक्रेशन कैन बी इंक्रीज बाय टू मेथड। जो ब्रोंकियल सीक्रेशन होता है वो आपके दो मेथड से इंक्रीज होता है। सबसे पहला मेथड है आपका डायरेक्ट मेथड, या हम बोल सकते हैं डायरेक्ट स्टिमुलेंट। दिस ड्रग गिव देयर एक्शन बाय इंक्रीज द वाटर सीक्रेशन विच डायल्यूट द म्यूकस। अब क्या है, इन्होंने बोला कि अगर हम डायरेक्ट मेथड को अगर हम ज़्यादा पानी लेंगे, जिससे कि क्या होगा, हमारा जो म्यूकस था वो जिसकी विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा थी वो हमारी डायलेट हो जाएगी और हमारी बॉडी से वो इजीली बाहर निकल सकता है। तो क्लोव ऑयल ले सकते हैं, वोल्टाइल ऑयल एंड सिडार वुड ऑयल ले सकते हैं। अब रिफ्लक्स एक्टिंग, सेकंड वन है आपकी रिफ्लक्स एक्टिंग। दिस ड्रग इरिटेशन कॉज इन जीआईटी। इरिटेशन कॉज होता है तो आपके इंक्रीज पीएच बाई इंक्रीज एचसीएल। जो एचसीएल का जो पीएच होता है वो भी आपका इंक्रीज हो जाता है, जिससे कि आपके जो थिकनिंग ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम। अब सिंपल सी बात है कि जब आपका एचसीएल ज़्यादा होगा तो आपको उल्टी आएगी। अब उल्टी तो आपके यहीं होकर निकलेगी ना, तो सिंपल सी बात है कि जो आपके एसिड आपके म्यूकस को डायल्यूट कर देगा और अच्छी तरह से बाहर निकल आएगा। तो सेकंड वन ये होता है आपका। अगर इसके साइड इफेक्ट की बात करें तो सिंपल सा है कि वॉमिटिंग ही होगी, क्योंकि हम उस म्यूकस को वॉमिटिंग के थ्रू निकालने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आपका म्यूकोलाइटिक। म्यूकोलाइटिक की बात करें तो म्यूकोलाइटिक क्या होता है, म्यूको मतलब होता है म्यूकस और लाइटिक मतलब होता है ब्रेक डाउन। हम बात करते हैं इसके मोड ऑफ एक्शन। तो मोड ऑफ एक्शन में जैसे कि आप सभी को पता ही है कि तो म्यूकोलाइटिक का आप सभी को पता ही है कि अभी हमने देखा था कि वो क्या करते हैं कि कफ का ब्रेक डाउन कर देते हैं। जैसे कि ड्रग भी थी इसकी एम्ब्रोक्सोल ब्रोमोहेक्सिन। तो हेक्सिन की बात करें तो इस ड्रग की, तो दीज ड्रग ब्रेक द म्यूकस
एंड कन्वर्ट इनटू द लिक्विड। आप किसी भी पेशेंट को ब्रोमोहेक्सिन ड्रग दोगे तो उस म्यूकस को ये तो वो क्या करेगी, जो म्यूकस बना है यहाँ पे इसे लिक्विड में कन्वर्ट कर देगी, इसे क्या कर देगी, लिक्विड में कन्वर्ट कर देगी और वो बॉडी से इजीली बाहर हो जाएगा। बात करते हैं कि ब्रोमोहेक्सिन ड्रग आर डेरिवेटिव ऑफ द एल्कलॉइड्स ऑब्टेन फ्रॉम बसाका प्लांट्स। जो ब्रोमोहेक्सिन होती है ये आपके एल्कलॉइड्स की डेरिवेटिव होती है जो कि आपके बसाका प्लांट से ली जाती है, विच म्यूकोकाइनेटिक एंड म्यूकोलाइटिक। अगर एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो ब्रोमोहेक्सिन ड्रग की, इसका सबसे पहले एडवर्स इफेक्ट या साइड इफेक्ट हम बोल सकते हैं। इसका साइड इफेक्ट है आपका वोमिटिंग, नोजिया एंड ये आपके जो मेजर साइड इफेक्ट हैं ये आपको याद करनी है, कभी कभी एक नंबर में पूछ लिए जाते हैं। हेप्टोटॉक्सिसिटी एंड ये आपका अनप्लीसेंट ऑर्डर। अनप्लीसेंट ऑर्डर का मतलब है स्मेल लाइक रोटन एग्स, बाकी जो सड़े हुए अंडे होते हैं उनकी स्मेल आएगी आपको। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट अपने एंटीटसिव टॉपिक की। अब एंटीटसिव जैसे कि अभी हमने बताया, एंटीटसिव को हम क्या बोलते हैं, ड्राई कफ भी बोलते हैं, जो कि हमारी बॉडी के लिए नॉन प्रोटेक्टिव होता है। ऑल्सो नॉन एज कफ सेंटर सप्रेस, इसे हम क्या बोलते हैं, कफ सेंटर सप्रेसेंट भी बोलते हैं। तो ये आपको मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये तो याद रखना ही है कि एंटीटसिव आए तो उसे हम ड्राई कफ बोलते हैं, ये नॉन प्रोडक्टिव होते हैं, यूजलेस होते हैं और ये कफ सेंटर को सप्रेस करने का काम करते हैं। अगर हम इसकी बात करें तो एंटी मतलब होता है अपोज, टसिव मतलब होता है रिलेटेड टू कफ, कफ से रिलेटेड है। अगर इसकी डेफिनेशन की बात करें तो एंटीटसिव आर अ कफ सप्रेसेंट ड्रग विच आर यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ और कोल्ड। कफ सेंटर को सप्रेस करने का काम करता है और आपके कफ और कोल्ड के ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है और ये नॉन प्रोटेक्टिव कफ होता है। देयर एम इज टू कंट्रोल कफ रेदर देन एलिमिनेट। ये हम बात करते हैं इसके मोड ऑफ एक्शन की। अगर हम बात करें तो सेंटर होता है उसे सप्रेस करता है एंड जिससे क्या होता है, आपके म्यूकस का जो प्रोडक्शन होता है वो भी कम बनता है, मतलब जो म्यूकस बन रहा था वो भी आपका कम बनेगा। ब्लॉकिंग नर्व कंडक्शन, जो आपके नर्व का जो कंडक्शन था जिसकी वजह से आपकी म्यूकस बन रहा था, क्योंकि सिंपल सी बात है कि आपका ब्रेन ही सभी को हैंडल करके रखता है, ब्रेन ही सभी का टीचर है, वही बोलता है जैसे ही हमारी बॉडी करती है। तो सिंपल सी बात है कि जो हमारे एंटीटसिव होते हैं वो डायरेक्टली हमारे ब्रेन पर जाके काम करते हैं कि यहाँ पे म्यूकस नहीं बनने देना। तो वो सिंपल सी बात है, उसने मान लिया ऑर्डर के ऊपर से ऑर्डर मिला है मुझे कि म्यूकस यहाँ पे नहीं बनना तो नहीं बन रहा। डायग्राम के थ्रू समझे तो ऐसे आपके कि सभी को पता। तो ये क्या है आपका कि ये आपकी थ्रोट है, ठीक है, ये थ्रोट है आपकी, यहाँ पे आपकी ब्रोंकाई है, ब्रोंकाई थ्रोट, या हम बोल सकते हैं ट्रैकिया, ठीक है, ये यहाँ हम बोल सकते हैं एयर पासेज, यहाँ से आपकी एयर आती है, ठीक है। जब भी कोई पॉलेंस या फॉरेन पार्टिकल या कोई एंटीजन आएगा तो यहाँ पे आने के बाद वो इरिटेशन कॉज करेगा, जिससे कि क्या होगा, जो हमारी वेगस नर्व होगी वो हमारी अफ्रेंट जो कफ सेंटर होता है, मतलब कफ सेंटर कहाँ होता है, हमारे मेडुला के पास, मतलब ब्रेन में होता है, मोटा मोटा देखा तो वो हमारे मैसेज पहुँचाएगी, जिससे कि हमारा जो कफ सेंटर होगा वो सप्रेस करेगा। जो हमारे मोटर जो इम्पल्स होंगी, जो इफरेंट नर्व होगी वो हमारी वहाँ पे जाके डायफ्राम को थोड़ा बड़ा करेगी। बड़ा करने पे हमारे वो जो लंग्स होंगे वो रिफ्लेक्स करने के बाद हमारा कफ बॉडी से बाहर निकल जाएगा। और नर्व होती है ये हमारी स्पाइनल नर्व्स होती हैं, उन्हीं में से एक है। तो ये क्या करते हैं, आपके जो एंटीटसिव होते हैं वेगस नर्व के इम्पल्सन को ब्लॉक कर देती हैं और वो मैसेज नहीं पहुंच पाता आपका और म्यूकस भी वहाँ पे नहीं बनता। अब हम इसकी नेक्स्ट ड्रग की बात करें तो ओपोइड की बात करें तो सबसे पहले इसमें ड्रग अभी हमने देखा था कोडेनिन एंड आपकी मॉर्फिन भी देखी थी। और कोडेनिन कैसी है, जो कि अब इंडिया में बैन हो रखी है। तो अगर इसकी बात करें तो एन ओपोइड एल्कलॉइड्स क्वांटिटेटिवली सिमिलर टू एंड लेस पोटेंट देन मॉर्फिन बट इट इज़ मोर सिलेक्टिव फॉर कप सेंटर, जो कि आपके कप सेंटर के लिए ज़्यादा यूज़ की जाती थी। तो अब हम बात करते हैं सप्रेस कफ फॉर 6 आवर। जो आपके जब हम किसी को कोडेनिन ड्रग देंगे या एंटीटसिव की ड्रग देंगे तो वो कितनी देर के लिए, आपके 6 घंटे के लिए सप्रेस हो जाएगा आपका। अब बात करते हैं कि रिड्यूस म्यूकस प्रोडक्शन। इससे क्या होता है कि जब भी आप किसी को एंटीटसिव ड्रग दोगे या कोई कोडेनिन ड्रग दोगे तो वो उसका जो म्यूकस बन रहा था उसकी प्रोडक्शन भी कम हो जाएगी, मतलब म्यूकस नहीं बनेगा आपका।
म्यूकोसेलरी क्लियरेंस, जो आपकी म्यूकोसेलरी की जो म्यूकस को प्रोड्यूस करती हैं, जो म्यूकस को डायलेट करती हैं, उन्हें भी ये इंक्रीज कर देगा कि जब भी कोई भी म्यूकस बने तो जिससे कि वो इजीली हमारी बॉडी से बाहर निकल सके। अब हम बात करते हैं इसके ADRS मतलब एडवर्स इफेक्ट या साइड इफेक्ट भी बोल सकते हैं। तो ड्राउजीनेस मतलब थोड़ा थोड़ा नशासा होगा उसे जब ये एंटीटसिव ड्रग लेगा। तो नेक्स्ट वन है आपकी इम्पेयर्ड ड्राइविंग। इसका मतलब है कि जब भी आपको ये ड्रग लेनी है, देख लेना है आपको कोई 6 घंटे से पहले या 5 घंटे से पहले आपने कोई ड्रग तो नहीं ली, तो ये आपको थोड़ा बहुत देखना है क्योंकि वो अंदर जाके कोई भी रिएक्शन कर सकता है, तो इसलिए आपको ये सारी चीज़ ध्यान में रखनी है। एंड नेक्स्ट मैंने आपका एट इंक्रीज ड्रग रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, आपने ज़्यादा डोज दे दी उसको तो जो आपका पेशेंट होगा वो आपका रेस्पिरेटरी डिप्रेशन में चला जाएगा, मतलब कि उसे सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। अब हम बात करते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन, जिससे इसका मतलब है कॉन्ट्रा इंडिकेशन का कि हम चिल्ड्रंस को, जो बच्चे होते हैं उन्हें हम एंटीटसिव की ड्रग को नहीं दे सकते, एंड जो अस्थमा के पेशेंट होते हैं उन्हें भी हम एंटीटसिव की ड्रग नहीं दे सकते। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट एंटीहिस्टामिन या ब्रोंको डायलेटर। मोस्ट ऑफ द हिस्टामिन सेल्स प्रेजेंट इन लंग्स व्हेन दे रिलीज हिस्टामिन देन bronchial mucus produce then they give antihistamine drugs। इसका मतलब है कि जो आपके लंग्स होता है वहाँ पे आपके हिस्टामिन बहुत ज़्यादा मोस्टली आपके प्रेजेंट होती हैं, जिससे कि क्या होता है आपके वहाँ पे ऑटोकॉइड्स रिलीज होते हैं, मतलब आपका हिस्टामिन रिलीज होता है जिसकी वजह से म्यूकस प्रोड्यूस होता है। तो जब हम वहाँ पे एंटी हिस्टामिन ड्रग देंगे तो सिंपल सी बात है कि जो हमारा हिस्टामिन बन रहा था वो हमारा नहीं बनेगा, और जब सिंपल सी बात है कि जो हमारे हिस्टामिन रिलीज हो रहा था वो हमारी कोई भी इरिटेशन कॉज नहीं करेगा और वहाँ पे हमारी म्यूकस प्रोड्यूस नहीं होगा। नेक्स्ट आपका दे रिलीव इन कफ ड्यू टू देयर सेडेटिव एंड एंटीकोलिनर्जिक एक्शन, और एंटीकोलिनर्जिक एक्शन देखें, बट लेक सिलेक्टिविटी फॉर कफ सेंटर, बट आपके जो एंटीटसिव के लिए ये एंटी हिस्टामिन जो ड्रग होती हैं इन्हें बहुत ही कम यूज़ किया जाता है। अगर इसके एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, एलर्जिक रिएक्शन, कॉन्स्टिपेशन, वॉमिटिंग, बीपी इंक्रीज हो जाता है ज़्यादा लेंगे तो, लॉस ऑफ एपेटाइटिस, सारी चीज़ें थी आपके एक्सपेक्टोरेंट एंड एंटीटसल में। तो आई होप आप सभी को आज का लेक्चर अच्छी तरह से समझ में आया होगा। तो यार अगर अच्छी तरह से समझ में आया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो के लिए। एंड अगर कोई क्वेरी हो तो मुझे कमेंट में करके बताएं, मैं उससे अगर मेरे से पॉसिबल है तो मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। देन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, स्टे सेफ एंड गुड बाय।